तू जानता है तू अब तक जिंदा क्यों है? क्या बिरयानी नहीं मिली? एक काम कर, छिलेली मुर्गी लेके आ, चावल लेके आ, पानी डाल तपेली में और बिरयानी बना। मेरे लिए काम करेगा? नहीं, मैं सिर्फ मनी भाई के लिए काम करता हूँ। मनी? ये कौन सा भाई है? आज से छुटपुट काम करना छोड़ दे। मेरे यहाँ काम करने के 2 रिक्वायरमेंट है। पहला, पुलिस से भिड़ने का नहीं, और दूसरा, मरने से डरने का नहीं। जो पुलिस की बात करता है वही पुलिस से डरता है। ये तेरा खास बटन है।